क्या आप बार बार बीमार हो जाते हैं? ऊर्जा की कमी महसूस हो रही है? पेश है अकायु च्यवनप्राश अवलेह 40 जोड़ जड़ी बूटियों से बना आयुर्वेदिक फॉर्मूला। पिप्पली, अश्वगंधा, गिलोय, आंवला और काली मिर्च जैसे शक्तिशाली घटक आपकी इम्यूनिटी, श्वसन स्वास्थ्य। बस दिन में 1-2 चम्मच गर्म दूध या पानी के साथ और आपकी सेहत का ध्यान। बीमारियों से बचें, ताकत और जोश पाएं और हर दिन स्वस्थ रहें। अपनी सेहत का ध्यान रखें अकायु च्यवनप्राश के साथ।